हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल फटाफट सीखे में। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि सैमसंग टीवी में अगर आपका आवाज़ नहीं आ रहा है तो आपको कौन सा सेटिंग चेक करना है अपने टीवी में जाकर। इस टीवी में अभी क्या हुआ है कि कोई भी हम वीडियो देख रहे हैं, कुछ भी देख रहे हैं तो वहाँ पे आवाज़ नहीं आ रही है, कोई भी बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा है, मतलब जीरो। तो आपको क्या सेटिंग चेक करना है, ऐसा क्या हुआ इस टीवी में कि आवाज़ आना बिल्कुल बंद हो गया। तो मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ, और अगर आपके टीवी में भी ऐसा कोई दिक्कत है तो आप ये सेटिंग ज़रूर देख लें। सबसे पहले आपको क्या करना है, जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिए साउंड दिखेगा, साउंड पे आपको चले जाना है। साउंड पे जाने के बाद आपको ओके कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए साउंड आउटपुट में जैसे ही आप ओके करेंगे, यहाँ पे देखिए 3 ऑप्शन आपको दिखते हैं, टीवी स्पीकर, ऑडियो आउटपुट और स्पीकर लिस्ट, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए सेकंड नंबर वाला हमारा जो है ऑडियो आउट, ये सिलेक्टेड है, इसलिए इस टीवी में अभी आवाज़ नहीं आ रहा है। आपको क्या करना है, इसको स्पीकर पे जाके ओके कर देना। जैसे ही हम स्पीकर पे जाके ओके कर देंगे, अब हमारा जो टीवी का आवाज़ है वो आने लग जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग आपको अपने टीवी में भी चेक कर लेना है कि आपका जो साउंड आउटपुट है वो किस मोड में है। टीवी स्पीकर पर रहेगा तो आपका टीवी से आवाज़ आएगा, अगर वो ब्लूटूथ वाला से कनेक्टेड होगा तो आपका जो ब्लूटूथ का डिवाइस है उसमें आवाज़ चला जाएगा। तो ये सब सेटिंग आपको टीवी में चेक कर लेना है अगर आपके टीवी में कोई भी आवाज़ का दिक्कत है तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।